स्पेशल टास्क फोर्स को मिली बड़ी सफलता, 8 करोड़ रुपए का कफ सिरप किया जब्त। स्पेशल टास्क फोर्स के अधिकारियों ने गुप्त सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर करीब 8 करोड़ रुपए की प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद की है। कल गुप्त सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर सिलीगुड़ी महकमा परिषद अंतर्गत विधान नगर मुरलीगंज चेक पोस्ट के पास एक ट्रक को जब्त कर उसकी तलाशी ली गई, जिसके बाद उस ट्रक में भारी मात्रा में प्रतिबंधित कफ सिरप पाया गया। जब चालक से वैध दस्तावेज देखने को कहा गया तो वह नहीं दिखा पाया। इसके कारण पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शख्स का नाम अबू त्यार अली है। आज गिरफ्तार किए गए असम के निवासी को सिलीगुड़ी उच्च न्यायालय में पेश किया गया। पता चला है कि वो झारखंड से कफ सिरप असम तस्करी करने की कोशिश कर रहा था। पुलिस का मानना है कि इसमें अंतर्राज्यीय मादक पदार्थ तस्करी गिरोह का हाथ है। इस मादक पदार्थ तस्करी से और कौन पहले से जुड़ा हुआ है, फांसी थाने की पुलिस उसकी तलाश में जुट गई है। स्पेशल टास्क फोर्स को मिली बड़ी सफलता, 8 करोड़ रुपए का कफ सिरप किया जब्त। स्पेशल टास्क फोर्स के अधिकारियों ने गुप्त सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर करीब 8 करोड़ रुपए की प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद की है। कल गुप्त सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर सिलीगुड़ी महकमा परिषद अंतर्गत विधान नगर मुरलीगंज चेक पोस्ट के पास एक ट्रक को जब्त कर उसकी तलाशी ली गई, जिसके बाद उस ट्रक में भारी मात्रा में प्रतिबंधित कफ सिरप पाया गया। जब चालक से वैध दस्तावेज देखने को कहा गया तो वह नहीं दिखा पाया। इसके कारण पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शख्स का नाम अबू त्यार अली है। आज गिरफ्तार किए गए असम के निवासी को सिलीगुड़ी उच्च न्यायालय में पेश किया गया। पता चला है कि वो झारखंड से कफ सिरप असम तस्करी करने की कोशिश कर रहा था। पुलिस का मानना है कि इसमें अंतर्राज्यीय मादक पदार्थ तस्करी गिरोह का हाथ है। इस मादक पदार्थ तस्करी से और कौन पहले से जुड़ा हुआ है, फांसी थाने की पुलिस उसकी तलाश में जुट गई है।